तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, गाड़ी है निरोल्ड की ट्रैबर। गाड़ी चली है मात्र 80,000 किलोमीटर। तो इसका एक बार टेपिट कवर चेंज हो चुका है। और गाड़ी में जो शिकायत है वो दूसरे सिलेंडर की में दिक्कत है। इसमें जो कोड बनना है वो दूसरे सिलेंडर पे बनना है, मिस फायर का। तो गाड़ी की इग्निशन कोयल, प्लग विलक, वायरिंग हमने पहले ही चेक कर लिए। तो हम उतार रहे हैं इसका हेड। गाड़ी में बहुत तकड़ी धड़धड़ाहट थी और हल्की सी मिसिंग थी। तो ये हमारा हेड उतर गया है, देख सकते हो। दूसरे सिलेंडर में शिकायत है, इसके वाल्व जो हैं इसके प्रॉपर काम नहीं कर रहे हैं। और ये हमारा नया लेथ पे से आ चुका है। वाल्व हमने इसमें सारे नए गिराए हैं, गाइड और वाल्व सील और एमरी फेस करा रहे हैं ब्लॉक को। इसमें शिकायत थी गैस बनने की भी। बोतल इसकी फाड़ देती थी, लीकेज कर देती बोतल। तो जेनमन हेड गैस किट लगा रहे हैं। तो ये हमारी फिटिंग